इस वीडियो में हम Xiaomi Redmi 14C के बैटरी कनेक्टर के मसले का मुकम्मल हल पेश करेंगे। अगर आपका फ़ोन ऑन नहीं हो रहा, बार बार रीस्टार्ट हो रहा है या बैटरी शो नहीं कर रहा, तो उसका सबब बैटरी कनेक्टर की खराबी हो सकती है। हम आपको बैटरी कनेक्टर की चेकिंग, जंपर वे लगाने और मल्टीमीटर से टेस्ट करने का मुकम्मल तरीका सिखाएंगे। ये वीडियो मोबाइल टेक्नीशियंस और सीखने वालों के लिए इंतहाई मुफीद है। वीडियो मुकम्मल देखें, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।